मुझे लगता है कि इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट दैट वी टॉक अबाउट दीज इश्यूज. आई कंसिडर माई सेल्फ अ कॉकरोच इन दिस कंट्री. यू नो व्हाई? बिकॉज कॉकरोच गंद और घुटन में रहता है. कॉकरोच कंप्लेन नहीं करता, कॉकरोच लंबा जीता है. मैं वही हूं. मैं कुछ सवाल उठाता हूं. यू नो, लेट्स मेक इट इंटरेक्टिव. डू यू एवर फील एंग्री व्हेन यू पे टोल टैक्स ऑन एवरी सिंगल ब्लैक रोड? एनीवेयर वी गो वी एंड अप पेइंग टोल टैक्स. तो मैं लोगों से पूछता हूं दैट व्हाई डू आई पे टोल टैक्स? When this road was made, it was out of my tax money. Very large part of the bribe, that's how the road became expensive, that was my money. When it was repaired, it was my money. Every single time I cross a toll chop, a small naka, as you say, I end up paying toll. You make a road where I can drive at a speed of 100-150 kilometers per hour, I'm absolutely ready to pay toll tax. But on a road where I can only drive at a speed of 40-50 kilometers, why do I pay toll tax? Do I raise a voice? How many countries do you know where a private school is called public school? Your country proudly calls that. And the original public schools, where we end up, you know, for which we end up paying taxes, we can't send our kids. Do we realize? How many countries do you know, or you must have heard or read or traveled, where every single house has a water purifier system? When you go outside the country, in many countries, there is no water bottle, and they will tell you washroom ke tap mein se, that's the drinking water. Now I am surprised here, hamare to kitchen mein drinking water nahi aata. How can I actually use the washroom? And the water in the, you know, wash basin to drink. That's a big shock. ये जो इतना बड़ा पानी का माफिया बैठा हुआ है, which is bringing you the latest RO systems, which has made redundant the aqua guard and the bottled water, it is because of the efficiency of these guys, or the inefficiency of the system, or because we all are sleeping. How many of you have ever paid a water bill where it was written ये नहाने और कपड़े धोने का पानी था? किसी को याद है ऐसा कोई पानी का बिल? No? Which means we pay for the drinking water. But we do not get drinking water in the tap, we do not complain. मैं अक्सर सोचता हूं कि मैं अपने घर में इन्वर्टर क्यों लगाऊं? Why do I earn for a soundless generator? The current is my basic right. I am absolutely ready to pay whatever charges you want. मैं तो सब्सिडी भी नहीं मांग रहा आपसे. Do I raise a voice? जानते हैं क्यों? ये जो 10-15% लोग हैं ना हम जैसे, हम इस देश के सबसे बड़े सब्सिडी पॉर हैं. हमने दबा के इस देश की सब्सिडी खाई है, और हम इस देश को वापस कुछ भी नहीं देते. I come from an average middle class family of India, the way most of us are. I belong to a family of engineers. Abhim, I was just talking to the professor. The last count in my family tree of the last generation, there were 22 pass outs of Roorkee Engineering College itself, which is now IIT Roorkee. मतलब हमारे यहाँ दो भाई टकराएंगे तो दो इंजीनियर टकराएंगे. This is how it used to be. I came to do my mass communication in 1990 to IIMC. That used to be the biggest or the most popular institute in Asia in those days. And I remember some monthly fees used to be some 1,500, 2,000 rupees. So, main aksar sochta hun ki ideally the fee should have been about a lakh rupees per annum or maybe more, because that is the money the country must have spent on that institute, on the faculty, on the facilities.
And I paid hardly 15,000-20,000 rupees. I also know that if the face was 1 lakh rupees, it was 100% impossible for my parents to give that fees. And it was 100% impossible that I am standing here. Jo aaj main khada hu, I'm actually standing because I came to Delhi, studied well, कुछ पढ़ लिख गया, कुछ बातें करने लगा, कुछ अंग्रेजी सीख गया. That's why I said I am the biggest product of subsidy. यदि इस देश ने मुझे सब्सिडी नहीं दी होती, यदि इस देश के किसान ने मुझे सब्सिडी नहीं दी होती, तो मैं आज आपके सामने खड़ा नहीं होता. आप लोग यहाँ पढ़ रहे हैं. It is easy to pay the fees of IIT, it is tough to pay the fees of MIT. Do we understand that? आप लोग सब सब्सिडी खोर हैं, दबा के इस देश की सब्सिडी खा रहे हैं. वापस क्या करते हैं सवाल मेरा ये. मैं तो साफ बोल के जाऊंगा, आपको जितना उल्टा बोलना है मुझे बोलिएगा, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता. क्योंकि मैं तो देश भर में घूमता हूं, मुझे समझ नहीं आता कि देश बदलता क्यों नहीं. क्योंकि मैं कभी अपने गांव में मुड़ के नहीं देखता. जिस आंगनवाड़ी से मैं निकला हूं उसमें मैं जाता नहीं. बड़ा इंसान बन जाता हूं तो सिर्फ गर्मियों में जाता हूं आम खाने के लिए, या एक हफ्ते में मौज मस्ती करने के लिए. डू आई गो बैक टू माई विलेज? द आंसर इज नो. डू आई पे बैक टू माई विलेज? द आंसर इज नो. मोस्ट ऑफ यू यूज दिस प्लेस एज ए स्टेपिंग स्टोन टू बिकम एन MBA. यदि आपको बिस्किट ही सेल करने हैं, या इंजीनियर बनने क्यों आते हो? ये तो मेरे टैक्स का पैसा है. कोई बाहर की टक्साल से नहीं आया, ये मेरे टैक्स का पैसा है. बड़ी मेहनत से, क्योंकि जो इंसान मेहनत करता है, जो इंसान ईमानदारी से टैक्स देता है इस देश में, वही टैक्स देता. कोई दुकानदार, कोई मिठाई वाला, कोई दो नंबर वाला तो टैक्स नहीं देता. हमारे जैसे मिडिल क्लास लोग हैं, वो एंड अप पेइंग टैक्स. या आपको लगता है कोई राजा राजू रेड्डी टैक्स देंगे? वो तो नहीं देते. एब्सोल्युटली हैप्पी. मेरे टैक्स के पैसे से आप पढ़ते हैं. आप देश को क्या देते हैं? सवाल ये. कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गलत है. एक आखिरी सवाल पूछूं बिफोर आई स्टार्ट ऑन दिस. टेल मी द सेफेस्ट प्लेस इन योर लाइफ. वेयर डू यू फील सेफ? ऑल ऑफ अस. हाउ मेनी ऑफ अस कैन लीव 10-12 इयर्स ओल्ड सिबलिंग अलोन और डॉटर अलोन? 10-12 साल की बच्ची को हम अपने ही घर में, कितने ऐसे लोग हैं जो अकेला छोड़ सकते हैं आज की डेट में देश में? आपने अभी कहा दैट होम इज द सेफेस्ट प्लेस. घर के बाहर की तो मैं बात नहीं कर रहा, वो तो बात करना ही बेकार है आज की डेट में. मैं आपके उस घर के अंदर की बात कर रहा हूँ जिसके लिए आप जम के कमाते हैं. बहुत सारे लोग मेहनत करते हैं, बहुत सारे लोग रिश्वत लेते हैं, बहुत सारे लोग गंदी प्रैक्टिस को बढ़ावा देते हैं, जो मर्जी करते हैं, और बाद में बिजनेस मॉडल बना के आते हैं, बाद में एफिशिएंट कंपनीज कहलाते हैं. बहुत सारे लोग, चाहे वो किसी भी सेक्टर में. आप जिस घर के लिए कमा रहे हैं, आप जिस घर के लिए लोन ले रहे हैं, द फैक्ट रिमेन दैट योर ओन डॉटर, योर ओन सिबलिंग इज नॉट सेफ इन दैट साइड द हाउस. डू वी अंडरस्टैंड वेयर डू वी स्टैंड एज अ नेशन? मैंने आज ही सुबह फेसबुक पे एक स्टेटस डाला था कि यार क्यों बिकते चले जा रहे हो, अब तो तुम्हें दोस्त कहने में शर्म आती है. बिकॉज आई सी सो मेनी पीपल. मेरे बैचमेट भी हैं जो 1990-91 के, उसके बाद के भी इतने सारे लोग हैं. कोई कॉर्पोरेट में जाके बिक जाता है, कोई मीडिया में जाके बिक जाता है. हमें समझ ही नहीं आता कि अरे तो अच्छा वाला एथिकल इंसान था, आज इसको दोस्त कहने में शर्म आने लगी है. मैं आपको सिर्फ ये बताने आया हूँ दैट वी आर इन ए मैस एंड वी एक्सेप्ट. मैं आपको ये भी बताने आया हूँ कि हम ही लोग इसको कुछ ठीक कर सकते हैं, बाकी कोई बाहर से नहीं आया. Some pictures I'll show you just to break certain things the way we are operating in this country. क्योंकि मुझे लगता है कि हमारी problems बिल्कुल अलग है. जो बाहर की theories हम लोग लेके आ रहे हैं उनसे हम लोगों की problems पूरी तरीके से अलग है. बहुत आसानी से बहुत सारे awards मिले हैं, अभी से भी आ गया. बहुत सारे लोगों ने हमको कहा that we are one of the very nice, largest development organization. अब तो entrepreneurship के बारे में ज्यादा बात करते हैं, but people also follow development. I always question them. मैं कहता हूँ कि भाई हमको development organization क्यों बोलते हो? Development happens
you know, from maybe 0 to 10, when the society lives on a level of 0, 0 to 10 is development. 0 ka matlab koi ek aadh jodi kapda ho, do vakt ki choti si dal chawal type ki roti ho, dal roti ho, aur bachcha primary education mein chala jata ho. Half of your country is below 0. Mere jaise log, logon ko sirf zinda rakhne ka kaam karte hain. Development ka kaam nahi karte. It is very easy to say 100,000 lives changed in a country where in the entire life you are not able to change your own life. PPT se bada achha lagta hai, 100,000 lives changed. But yadi raat ko sone se pehle imandari se dil pe haath rakh ke bolu ki koi 5 aise log bata do jinki maine zindagi badal di, jinko garibi se upar nikal diya, 16 saal ke baad mere paas jawab nahi hai. We are 300 full time people, 11 offices, we deal with 2000 tons of material in a very effective manner. But I cannot name 5 people who are out of poverty because of Goonj. Let's be honest about it. Daave hum jo marzi karte rahe. Just to break certain myths, can we done? ये एक छोटा सा सीरीज मैं अपने जनरली फेसबुक पे चलाता सोचता हूँ, फोटोग्राफी का शौकीन हूँ, लिखता हूँ. मैं बांटता रहा प्रसाद मंदिर के भीतर और बाहर कोई गरीब भूख से मर गया. कभी फुर्सत मिले तो बैठना, देश के बारे में कुछ बात करनी है. सारी पिक्चर्स पिछले 10-15 साल की हैं, कोई ऐसा नहीं कि पिछली पीढ़ी का मामला हो. आफ्टर दिस आई शेयर सम ऑफ द स्टोरीज ऑफ द पॉवर्टी लेवल ऑफ इंडिया विच मेनी ऑफ यू नो, बट आई विल स्टिल शेयर इट विद यू. दिस इज बिहार. पहला जो आपने पिक्चर देखा था वो कश्मीर का था, द ब्यूटिफुल कश्मीर. नेक्स्ट, दिस इज ऑल्सो रीसेंट पिक्चर 2008. जब खबरें देखते हुए आंखों से आंसू बह निकले तो समझो देश बहुत बुरे दौर में है. ये बंदा 8 किलोमीटर, दिस इज हाउ ही गॉट हिज मदर टू द नियरेस्ट PHC पब्लिक हेल्थ सेंटर. एंड वी ऑल नो हाउ दीज हेल्थ सेक्टर और दी हेल्थ सेंटर्स वर्क इन दिस कंट्री. वो भी हमारे टैक्स के पैसे से चलते हैं. देश की 12 लाख आंगनवाड़ी भी हमारे टैक्स के पैसे से चलते हैं. सारे सरकारी स्कूल हमारे टैक्स के तहत. नेक्स्ट, ये बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए कि अगर बिजनेस प्लान बनाने से देश बदल सकता तो बिजनेस वालों ने बदल ही ना दिया होता. मुझे लगता है कि हम लोग शायद इस देश की हकीकतों को समझ नहीं रहे. दैट इज वन ऑफ द रीजन द कंट्री इज नॉट चेंजिंग. नेक्स्ट, दिस इज अनदर पिक्चर ऑफ कश्मीर. मिट्टी में संते, धूल में घुटते, देखा है मैंने बचपन को ईंट के भट्टों पर. यू मस्ट बी नोइंग दैट देयर आर सर्टेन इंडस्ट्रीज वेयर द चाइल्ड हैज टू बी ए लेबर. और वहां पर ये लोगों ने क्या किया है, बड़ी चालाकी से इन लोगों ने क्या किया है कि यहां पर पीस रेट पर कुछ नहीं मिलता आपको. यहां पर डेली वेजेस के हिसाब से आपको कुछ नहीं मिलता, यहां पर पीस रेट पर मिलता है. तो यू एक्चुअली गेट पेड ऑन द बेसिस ऑफ हाउ मेनी ब्रिक्स यू वर्क ऑन. That is where the entire family becomes labor. तो तब हर बच्चे का, चाहे वो 4 साल का बच्चा है, उसका भी contribution होगा. कुछ नहीं होगा, वो तो उसको मिट्टी के ऊपर वो चला देंगे कि जिससे वो मिट्टी को गूंथता रहे. Next, कभी मौका मिला तो पत्थर के हाथी, आसमान छूते पुतलों, भव्य मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे और गिरजे बनाने वालों से पूछूंगा इसके लिए क्या बनाया आपने. मुंबई एयरपोर्ट इज द बिगेस्ट एग्जाम्पल. None of us raised a voice. When you see from the top, you see slums. When you travel in the city, you see slums. Between two slums, we have created a Taj Mahal. Did we object? यदि आपको दुनिया की बराबरी करनी है तो एक बेसिक स्टैंडर्ड का अच्छा सा एयरपोर्ट बना दीजिए. वर्ल्ड का नंबर वन एयरपोर्ट बनाने में क्यों लगे हुए. 15 किलो का जब आपको वेट उठाना होता है उसके लिए तो हर 2 मिनट पर एस्केलेटर्स हैं. देश के कितने रेलवे स्टेशन हैं जहां पर फैमिली और लोग 40 से 100 किलो का भार उठाते हैं, जहां पर एस्केलेटर्स काम करते हैं. यू गो अप एंड डाउन 70-80 स्टेयर्स, रीच प्लेटफॉर्म नंबर 8 विद योर ओल्ड पेरेंट्स. एट द लास्ट मोमेंट एन अनाउंसमेंट हैपेंस कि गाड़ी प्लेटफॉर्म नंबर 8 से जाएगी. Do we object?
small things, but these are not small. जो मुंबई का एयरपोर्ट है, जो दिल्ली का एयरपोर्ट है, यदि इसका 25% पैसा भी इन लोगों ने दिल्ली, मुंबई और कुछ शहरों के रेलवे स्टेशन को सुधारने में लगाया होता, तो वो ओपन टॉयलेट वहां ही पड़ा होता जिसके बगल में बैठ के हम आलू पूरी खाते हैं। जो भी टॉक अबाउट, आप लोग तो इंजीनियर है, आप लोग देश का भविष्य है। नेक्स्ट, बस चढ़ा ही रहा था एक और चादर मजार पर, नजर बाहर कांपते एक फकीर पर पड़ गई। 1991 का शॉट है। मैं मास्टर्स कर रहा था और उत्तराखंड में एक मैसिव अर्थक्वेक आया था उत्तरकाशी रीजन में, एंड आई जस्ट फंग माय क्लासेस, वेंट देयर, स्पेंट अ फ्यू डेज, एंड आई वाज वेरी कीन ऑन फोटोग्राफी एंड राइटिंग एंड ऑल। उसमें जो जुनून होता है, जो उस समय शायद ज्यादा होता था, थोड़ा कम हो गया लोगों में। हम लोग घूमते जाते थे, हम लोग मकारी जा रहे करते थे, क्लासेस नहीं करते थे, बट क्लासेस ना करने का मतलब ये नहीं था कि हम फेसबुक पे जाके बैठेंगे या व्हाट्सएप पे मैसेजिंग करेंगे। देवर अदर बेटर थिंग्स टू डू इन लाइफ। मैं यहाँ चला गया था। ये जो सज्जन है, इज वेयरिंग ए जैकेट विच इज मेड आउट ऑफ ओल्ड जूट मेनी वैक्स। उत्तराखंड से यहाँ लोग होंगे, उत्तराखंड में बहुत बड़ी तादाद में आलू की खेती होती है, खासतौर पर उत्तरकाशी रीजन में। एंड टू पैक आलू पोटैटो, दे यूज टू यूज दिस जूट मेनी वैक्स। ये काका ने जूट देनी बैग की जैकेट पहनी हुई। ही हैड लॉस्ट अ फ्यू फैमिली मेंबर्स इन दैट अर्थक्वेक, मैसिव मैसिव अर्थक्वेक। मैं ऐसे ही घूमता जाता, गांव गांव भटक रहा था, उसमें छोटा सा मिनाल्टा का कैमरा लेके। सडनली आई मीट दिस पर्सन, ही हैड अ चिट इन हिज हैंड व्हिच इज देयर। एक बात वो बार बार मुझसे कह रहे थे कि मुझे गर्म कपड़ा दे दो, मैं मर जाऊंगा, मुझे कंबल दे दो, मैं मर जाऊंगा। अब मैं, मेरी अर्बन सेंसिबिलिटीज वर टॉकिंग अबाउट फूड, अबाउट शेल्टर, कि यार ये रात को रुकेंगे कहाँ पे, ये खाएंगे कहाँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बट ये काका ने कुछ नहीं बोला, काका लिटरली हैड गॉन मैड एंड ही वाज ओनली एंड ओनली टॉकिंग अबाउट मुझे गर्म कपड़ा दे दो, मुझे कंबल दे दो। सनलाइट खत्म हुई, सडनली मेरा भूत उतरा। मुझे याद आया कि अरे यार, मैं तो आई हैव जस्ट कम इन कपल ऑफ क्लोथ्स एंड ऑल, एंड आई डोंट इवन नो वेयर टू स्टे इन दिस प्लेस। तो मैं भागा फटाफट अपना कैमरा लेके, क्योंकि नेचुरल लाइट खत्म हो गई थी। एंड आई स्टार्टेड लुकिंग फॉर अ रिलीफ कैंप, कि कहीं मुझे रहने की जगह मिल जाए। फाउंड अ रिलीफ कैंप। उस समय ये सब रिलीफ के ऑपरेशन इतने बड़े नहीं होते थे, दे इट ऑपरेट दीज डेज। वी गॉट अ रिलीफ कैंप एंड आई आस्क्ड देम, आई टोल्ड देम कि मैं ऐसे थे, आई एम स्टूडेंट फ्रॉम दिल्ली एंड यू नो आई वॉज हेयर एंड आई नीड टू स्लीप समवेयर। उन्होंने एक पूरा पाइल था, ब्लैंकेट्स था, दे सेड कि आप देख लो, आप सो जाओ, जितने कंबल चाहिए आप ले लो। मैंने दो चार नीचे डाले, दो चार ऊपर उड़े। खुला टेंट था, उत्तरकाशी की अक्टूबर नवंबर की ठंड थी, इट इज जस्ट नेक्स्ट टू ईयर ऑल ब्यूटिफुल हिल स्टेशन यमुनोत्री, गंगोत्री एंड ऑल दैट। आई थिंक दैट पर्टिकुलर नाइट फर्स्ट टाइम आई रियलाइज व्हाट इज ठंड ऑल अबाउट। उसी के बाद, कुछ दिनों के बाद में वाला इंसिडेंट हुआ था जो आपने अभी वो, यू ऑल हर्ड दैट इंसिडेंट और आई नीड टू रिपीट अबाउट दैट किड, अबाउट दैट लिटिल किड। उसके कुछ दिनों बाद ही वो इंसिडेंट हुआ था। मुझे बड़ा अजीब लगता है जब आई लॉस्ट माई मॉम एंड पापा बोथ वेरी अर्ली, अभी पिछले कुछ साल के अंदर सडनली चले गए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उनके ऊपर लोग इतनी चादरें क्यों चढ़ा रहे हैं, ये इतने महंगे महंगे शॉल ला के क्यों चढ़ा रहे हैं। मैं कभी नहीं समझ पाया इस बात को। एक इंसान चला गया, अगले 10 मिनट के अंदर उसको चिता पे जाना है, वो कोई भी हो, आप उसके ऊपर शॉल दर शॉल क्यों चढ़ाए चले जाते हैं। यदि यही शॉल किसी जिंदा इंसान को पहना दिया हो तो शायद 10 लोगों की मौत ही बच जाती। नेक्स्ट, मैं ढके तन में तानता हूं सीना, वो सर्द हवाओं में तन बचाए फिरते हैं। आग में तपते शीशे से कटते देखा है मैंने बचपन को चूड़ियों की भट्टियों पर। फिरोजाबाद, कोई इज समवन अवेयर ऑफ फिरोजाबाद? वी ऑल मस्ट बी हैविंग केस स्टडीज ऑन द चाइल्ड लेबर एंड ऑल दैट, लॉट ऑफ स्ट्रगल, बट द चाइल्ड लेबर स्टिल रिमेंस देयर। इंडस्ट्री से चाइल्ड लेबर हट गया, चाइल्ड लेबर आज भी वहीं की वहीं है, घरों में आ गया, हर एक घर में चूड़ी बनती है। फिरोजाबाद शायद दुनिया का अकेला
ऐसा एरिया है जहां पर डजन इज ऑफ 24. कभी सुना आपने डजन 24 का? फिरोजाबाद में डजन इज ऑफ 24. जब चूड़ियां बनती हैं तो डजन 24 का होता है, जब चूड़ियां बिकती हैं तो डजन 12 का होता है. आज से 8-10 साल पहले व्हेन आई यूज्ड टू रोम अराउंड अ लॉट इन दैट एरिया, किड्स बिकम चाइल्ड लेबर. 3 साल की उम्र से बच्चा चाइल्ड लेबर हो जाता है, क्योंकि कुछ नहीं है तो चूड़ियां उठाने का काम शुरू कर देता है. हर एक घर में चूड़ी बनती है तो सबसे ज्यादा केस वहां पर आपको ट्यूबरक्लोसिस के मिलते हैं, टीबी के केसेस मिलते हैं. उस टाइम में when you work on 13 dozen of bangles, 13 into 24, which is more than 300 almost bangles, the kid used to get 1.70 rupees. The child labor still exists. Inflation का फर्क मेरे और आपके ऊपर आ गया होगा, इन लोगों के ऊपर नहीं आता, क्योंकि मुझे तो I still have a very basic issue with the basic concept of अंडरस्टैंडिंग योर कंट्रीज प्रोग्रेस विद द जीडीपी एंड इन्फ्लेशन. क्योंकि मैं सोचता हूँ कि देश की आधी आबादी जिसको 2 वक्त की रोटी नहीं मिलती उसको इन्फ्लेशन कैसे अफेक्ट करती है. बहुत ही बेसिक क्रूड सा सवाल है, बहुत सिंपल सा जुमला है हम लोग का. वी वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड, मैं लोगों से पूछता हूँ दुनिया बदलना चाहते हो, सुधार क्यों नहीं देते. 400 बच्चों का मिड डे मील है ये, 400 किड्स कुक्ड मिड डे मील. लाखों स्कूल, लाखों आंगनवाड़ियों में सेम खाना मिलता है, वी ऑल क्रिप अबाउट इट. बच्चों को खाने में क्या मिलता है वो तो एक सवाल है, उससे बड़ा सवाल ये है कि ये भी मेरे टैक्स का पैसा. डू आई रेज अ वॉइस? ये भी मेरे कंट्री के रिसोर्सेस हैं, मेरे जैसे किसी इंसान के टैक्स का कटा हुआ पैसा है जिसने बहुत मेहनत से कुछ काम किया होगा और तब कहीं जाके इस चीज में पैसा लगाया होगा. नेक्स्ट, दिस इज वेस्ट बंगाल. मुझे मालूम है अंधेरा है, रोशनी की कोशिश तो करने दो, सुंदरबंस की पिक्चर है. दिस इज व्हाट द स्कूल इज. नेक्स्ट, तो हम ये कहते हैं 2 वेज टू ऑपरेट, सिट अवे, क्रिप, थ्रो स्टोन्स, क्रिटिसाइज और बिकम अ पार्ट ऑफ द प्रोसेस. बहुत आसान है फेसबुक पर ओपिनियन डालना, बहुत आसान है उन लोगों को कोसना जो काम करते हैं, बहुत आसान है उन लोगों के बारे में बोलना जो कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं. बिकॉज द मोमेंट यू क्रिटिसाइज देम यू गेट 50 लाइक्स इन अ मिनट बाय द प्रोफेशनल लाइकर्स एंड यू थिंक यू आर राइट. आपको गुस्सा आता है, आप एक SMS करते हैं इनको, ये एक SMS करते हैं उनको, शाम होते होते एयरटेल और वोडाफोन करोड़पति हो जाते हैं, देश को कुछ नहीं होता. तो मैं गूंज के बारे में जो आप पूछेंगे मैं बताता जाऊंगा. आई कैन ऑल्सो रन अनदर प्रेजेंटेशन, दैट्स नॉट एन इशू इफ वी हैव टाइम, बट आई वुड रादर स्पेंड मोर टाइम इन जनरली डिस्कसिंग द इश्यूज. हम लोग नटशेल में, आपने वो SMM वाला वीडियो देख लिया है, वी आर वर्किंग ऑन वन वेरी बेसिक इशू, बट दैट इज लाइक ए करेंसी. For us, that old material is a currency. We deal with about 2,000 tons of material. हम charity नहीं करते, हमने उसको charity से बिल्कुल हटा दिया है. ना सिर्फ clothing को एक issue मान के चल रहे हैं, बल्कि हमें भी कह रहे हैं कि लोगों की इज्जत बनी रहनी चाहिए and it can actually become a resource. तो यदि हमको इस देश का development करना है तो सबसे पहला काम हमको charity से हटना पड़ेगा, क्योंकि charity का role अब सरकारों ने ले लिया है. कोई laptop free बांटता है, कोई mixer free बांटता है, कोई चावल free बांटता है, सब लोग फ्री मुफ्त में बांट कर लेते हैं. तो अब चैरिटी बहुत अच्छी तरीके से सरकारें कर रही है देश की, तो मुझे लगता है जनता को चैरिटी से बाहर निकल आना चाहिए. जब एक इतने बड़े इंस्टीट्यूशन ने, इतनी बड़ी सरकारों ने आपका काम संभाल लिया है तो आप क्यों चैरिटी कर रहे हैं? आप लोगों की थोड़ी सी इज्जत बचाइए, लोगों को स्वस्थ बनाइए. तो वी गेट इनटू वेरी हार्ड फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क इन द विलेजेस. वी डू विद मोर देन 1,000 एक्टिविटीज वेयर पीपल एक्चुअली डिग ए वेल, पीपल क्लीन पॉन्ड, पीपल मेक बैम्बू ब्रिजेस, पीपल रिपेयर रोड. दुनिया भर के बहुत हार्ड कोर तरह के काम करते हैं, जो कुछ पिक्चर्स आपने देखी उसमें ज्यादा क्लियर नहीं थी. एंड देन इंस्टेड ऑफ मनी दे अर्न क्लॉथ, यूटेंसिल, फुटवेयर एंड ऑल काइंड ऑफ सेकंड हैंड मटेरियल. सो इट इज बेसिकली ए पैरेलल करेंसी फॉर द डेवलपमेंट. इट इज ऑल्सो द रिवाइवल ऑफ द ट्रेडिशनल बार्टर सिस्टम. इट इज ऑल्सो कमिंग आउट ऑफ द ट्रेडिशनल मोड ऑफ द डोनर एंड द बेनिफिशियरी, बिकॉज नाउ एवरीवन इज अ स्टेक होल्डर. पीपल हु गेट दिस मटीरियल पे इन अ करेंसी कॉल्ड लेबर.
people who get this material are paid in a currency called material. So it is a barter between the material and the labor, and the money is only for the logistics of it. That is why a few years back when we were chosen as one of the game-changing innovation by NASA and US State Department, a very beautiful sentence came up which said that it is the genesis of a parallel economy, which is not cash-based, which is trash-based. So one part of the society, the trash, has a society ka, that is actually becoming a currency for the other part of the society. That's a whole work which we are trying to do. Absolutely open for Q&A and all, and if you want to know more about them, we can show you more pictures. But let's talk about it. Let's talk about the issues which are raised, because I think that is more important. Presentations are available on the website and Google and all that. Let's open up the dialogue. And let's see what, as a country, what as a bunch of people we can really do for this country. Because मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि जब मैंने अपने आप को सब्सिडी का प्रोडक्ट कहा, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे ऊपर तो कर जाए, और मुझे वो चुकाना है। तो जब भी कोई कहता है कि आप सोशल वर्क कर रहे हो, तो मुझे समझ नहीं आता। मुझे लगता है क्यों सोशल वर्क कर रहा हूँ? This is something which is my passion, that is why I do it. This is something which I need to do because I have to pay back, that is why I'm doing it. Open to Q&A. Thank you. Thank Mr. Gupta for taking out his time and facing this session. I would like to request Gaurav Swami, the World Coordinator of Obligate, to present the bouquet. I think I will take bouquet later. I need to answer questions. That's why I have cut my comment, sir. No, bouquet I will take later. So in any case, I cannot care. Sorry. Yeah. So I know that Boots works specifically in the area of making clothing a matter of concern. So I want to know if any of the institutes of higher learning like IIT or the National Institute of Fashion Technology have done any innovation that will complement the efforts of Boots, or if there are any opportunities must be there, not that we know, because अभी तक आप I think the biggest issue which has been that जो मैंने उसमें भी कहा that when you talk about three basic need of humankind, you say रोटी कपड़ा और मकान, but if you talk about all these millennium development goal, अभी जो नया ड्रामा हुआ है वो some sustainability development goal, as if we have achieved the millennium development goal, वो सारे जितने भी होते हैं या ये सब planning commission, नीति आयोग या government की जितनी schemes हैं, you will find almost 100-150 issues from domestic violence to global warming. You will never find clothing written as a subject. We were the first people to open up and talk about it as a subject. So there are enough opportunities to work on it. Most important part is that we bring it out of charity. And we understand ki aap mujhe abhi yahan khada kijiye, aap mujhe subah se shaam tak, abhi ab se leke subah tak kuch bhi khane ko mat dijiye. कुछ भी पानी भी मत दीजिए, आई विल स्टिल स्टैंड हियर एंड टॉक, बट इफ यू जस्ट टेल मी दैट यू कांट वेयर इवन अ सिंगल पीस ऑफ क्लॉथ, आई विल नॉट स्टैंड इवन फॉर अ सेकंड. व्हाई आई एम सेइंग दिस दैट इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू अंडरस्टैंड कि जो चीज मेरे लिए इतनी जरूरी है वो देश के बाकी हिस्से के लिए जरूरी क्यों है. आप एक नंगे बच्चे के मुंह में संडे को जाके एंटी पोलियो ड्रॉप डालते हैं, यू डोंट रेज अ वॉइस कि इसने कपड़ा क्यों नहीं पहना. आपके अपने घर में अपनी बच्ची अपने सिस्टर की स्कर्ट इतनी नीचे से उधड़ जाती है वो अगले दिन स्कूल नहीं जाती जब तक रिपेयर नहीं होती, बिकॉज वी हैव दोस डबल स्टैंडर्ड. नंगा बच्चा हमको बॉदर ही नहीं करता, हम उस पर सवाल ही नहीं उठाते. तो आई थिंक मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस इज टू अंडरस्टैंड दैट इट इज अ मेजर इशू एंड इट टेक्स टू बी टैकल्ड. I think, you know, we should not have social sector in such huge, you know, the way we have in India. Ultimately, what is social sector doing? Social sector, government ke nikamme pan ko,
और कॉर्पोरेट के ग्रीड का जो विक्टिम है उनके लिए काम कर रहा है अल्टीमेटली. That's the only thing which is happening. So why do we need such kind of social sector? Why do we need this 2% CSR drama? I mean, I always tell people that 98% you do in a decent way, then you don't need 2%. Pehle you create problem, then you solve it. I don't want people to leave their respective jobs and start working for social sector or start, you know, basically start some NGOs or something like that. Why do we need that? I mean, if all of us just start playing our role in a much more responsible way. In India, unfortunately, let's accept that we are the bunch of absolute self-centered people. We always put a blame on someone else. Main ek choti si baat poochta hu aapse, just to build up on that. All of us, when we talk about traffic police, what is the second thing which comes in our mind the moment you imagine traffic police? Paisa? How many of us know ki if we don't wear a seatbelt, if we don't wear a helmet, how much the fine will be? Hardly anybody, because we all understand the power of 100 rupees. No? Why do we pay 100 rupees? Because the actual fine was 500 rupees. We wanted to say 400 rupees. So we pay him 100 rupees. Are we not the char guna bada chor? Because that poor chap only gets 100 rupees. We say 400 rupees. We still call traffic police corrupt. They are corrupt for sure. If they take 100 rupees, we are 4 times more corrupt than them because we have saved 400. Do we call ourselves corrupt? That is a problem. If we start correcting ourselves first, it's very easy to operate. Anybody in this country who says that nothing moves without corruption or bribe is wrong. It's been 16 years. We move about 2,000 tons of material. Road is the biggest source of corruption all across. We know that we haven't paid even a single penny in the last 16 years. And the organization and the work is growing. I tell you one very simple personal incident. I was in Dehradun when in 1987, and I did my 10 plus 2 there. Or I was very, you know, Jununi kind of person for the Chitrahar. Us time there used to be a very beautiful black and white Chitrahar program of the songs, and I was very, you know, this thing that every Wednesday and Friday I have to see. 3rd June 87 was Wednesday. I was about to miss Chitrahar, so instead of taking a bus, I took a lift on a bike. Bike ki takkar ho gayi, and then I remained on that for about 1 year. 3rd June 87 to 13th April 88, I was on bed. Doon hospital mein admit ho gaye, kabhi ghar aaye, kabhi hospital gaye, thrice I was there. In those days, to do an operation, the rate was 400 rupees. So nobody will ask, no talk will happen. The doctor needs 400 rupees as bribe, then only the operation will take place. The way we have so much untold truth in this country, this was also a truth. Obviously, my family didn't pay. The day of operation was there. The doctor asked. Normally, you know, you start negotiating. You say, ki nahi, aap 300 le lijiye, aap 200 le lijiye, mere paas nahi hai, main kal de dunga. My parents blatantly said no. A doctor was very furious. Maybe it must be the first time in his life that someone has said no to the bribe. I still remember his words almost on the operation table. If he mar gaya, to aap kya karenge? If he dies, what are you going to do? And my proud father, he said, "Wo fir hamari kismat hai, then it is your luck." The bribe was not paid. What happened in the name of operation, we only know. The fact remains that I have to remain. If I open this left leg, you will see how distorted the foot is. I have to remain in pain for 24 hours. That's for sure. Lekin jab bhi mujhe dard hota hai, whenever I am in extreme pain, mujhe bada garv mehsoos hota hai. I really feel proud, because mujhe hamesha aisa lagta hai ki yadi
मेरे माँ बाप ने उसमें रिश्वत दे दी होती 400, तो मैं रिश्वत के पैर पर खड़ा होता, आज मैं अपने पैर पर खड़ा हूँ। And that's a very important lesson in my life, because the kind of work we are doing, our stories might be emotional, our work is hardcore logistics. और हमको लगता है कि जब हम बचपन में उस चीज से निकल गए तो आज ट्रकों को क्लियर करने के लिए रिश्वत क्यों लेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है, इन रिस्पॉन्स टू योर यू नो क्वेरी, इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट दैट ऑल ऑफ अस ट्राई टू डू समथिंग सम रिस्पॉन्सिबल मैनर। दिस इज द नीड ऑफ द आवर। शॉर्टकट्स हम ही लोग निकाल रहे हैं, हम ही लोग इस देश का सत्यानाश कर रहे हैं। और जो मैंने आपसे अभी आपको चैलेंज किया कि आपकी अपनी अपना घर, अपनी बहन, अपनी बेटी अपने घर में सेफ नहीं है, नेक्स्ट जनरेशन में क्या होने वाला है आपको मालूम नहीं है। वी आर नॉट थिंकिंग अबाउट इट, नथिंग इज गोइंग टू चेंज। यू थिंक लालू यादव विल चेंज द कंट्री? टेल मी, पीपल लाइक अस हू कैन चेंज द कंट्री? दिस पीपल लाइक अस हू कैन रेज अ वॉइस? और गवर्नमेंट के बारे में क्रिप करने का कोई फायदा नहीं है। देयर इज नो दिस थिंग, बिकॉज़ वी चूज द गवर्नमेंट। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज दैट व्हाट एज सिटीजंस वी आर डूइंग। कोई जरूरत नहीं है आपको ऑर्गेनाइजेशन खड़ा करने की, बट वेयर एवर द गुड एफर्ट्स आर हैपनिंग, सपोर्ट दोज एफर्ट्स, बी रिस्पॉन्सिबल, स्पेंड सम टाइम एवरी वीक। छोटे छोटे इश्यूज है, स्टार्ट सेइंग नो टू पॉलिथिन, हम लोग इतना कहते हैं, बट जब दूध वाले के जाते हैं तो सबसे पहले पॉलिथिन हम ही मांगते हैं। मेरे लिए स्टैंडर्ड अलग है, किसी और के लिए स्टैंडर्ड अलग है, तो काम कैसे होगा? You wanted to ask something. Sir, there are so many schemes run by government, like from say you have mid-day meal scheme, you have primary education, now that is a birth right, it is a right, fundamental right to have child education, then you have primary health care, and you have so many schemes, maybe more than 45 run by government. So do you think that it is our problem that everything cannot be done by government? We should also understand something, and we should also help government to implement that that thing. So we cannot blame government, we cannot say that government is not doing anything. See, I think government kya hota hai? Ultimately government kuch nahi hota. If you talk about CWG, okay? Only a few ministers and officers ate whatever amount of money they wanted to eat. But please remember that rishwat or the bribe is always a small part of the illegal profit someone is making. Am I wrong? सरकारी अफसर को या मंत्री को जो आपने 10 लाख रुपए की ब्राइब दी है, वो तभी दी होगी जब किसी न किसी ने, हम में से हमारे किसी चाचा मामा भाई ने 10 लाख रुपए का प्रॉफिट बनाया हो। वो तो गवर्नमेंट नहीं है, वो तो प्राइवेट है। जिसने लैम्प शेड बेचे वो भी प्राइवेट है, जो सड़क पे सीमेंट में बदमाशी करता है वो भी प्राइवेट है, जो मेडिसिन को 10 गुना बेचता है, जो भी संजीव ने पूरा एक्सपोज किया है एम्स में, संजीव चतुर्वेदी दादर मेट्रो से गए, वो क्या, वो सब प्राइवेट है, उसमें कोई गड़बड़ गवर्नमेंट नहीं है। तो व्हेन वन सरकारी ऑफिसर मेक प्रॉफिट, 10 प्राइवेट पीपल, 100 प्राइवेट पीपल लाइक अस मेक प्रॉफिट, बट वी जस्ट ब्लेम द गवर्नमेंट। गवर्नमेंट को ब्लेम करने का कोई फायदा नहीं, पहले हम अपने को ठीक करें। ओके सर, तो फर्स्ट आई एम वेरी मच थैंकफुल टू यू, जो कि मेरा अंदर तो गुस्सा था, बट पहली बार मैं ऐसे टॉक सुना जो मेरा गुस्सा को दोगुना कर दिया। आज तक जिंदगी में बहुत सारा टॉक सुना था सर, आईआईटी आने के बाद तो बहुत सारा टॉक यहाँ पे होता है और मैं भी अटेंड करता रहूँगा, बट कभी ऐसे नहीं सुना था जो गुस्सा को 2 गुना 3 गुना कर, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सर एक बात है, हमारे लाइफ में तो बहुत सारा मिलियंस ऑफ प्रॉब्लम, आप जैसे बोले जब भी हम सड़क में भी चलते हैं हम देखते गड्ढा है, कुछ चीज रेस करते, फिर इसके लिए एक्चुअली कुछ मोमेंट तक हमारे दिमाग में रहता है नहीं तो सही नहीं है, फिर कुछ टाइम का बाद, कुछ घंटे का बाद फिर हमारा पढ़ाई को आ जाते, फिर सब भूल जाते, ये बात आपको भी पता होगा और सबको भी पता होगा। तो ऐसे मिलियंस नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स है जहाँ पे गवर्नमेंट का भी पार्ट है और ये फंड जो पब्लिक रिश्वत कोई होता है उसका भी रोल है, तो उसका तो सल्यूशन कोई एक नहीं होता है ना। तो आप जैसे बोले अभी भाई को जैसे बोले जहाँ पे भी अच्छा काम हो रहा है उसको सपोर्ट कर सकते, तो छोटा सा मैं एग्जाम्पल दूंगा, जैसे आप देखें कोई भी आई हॉस्टल में चले जाएंगे बहुत सारा खाना फेंकते रहते लोग, अब अभी जाइए जो अभी टिफिन है इतना सारा फेंकता आप देख नहीं पाएंगे। एक बार मैं ट्राई किया था और बाहर सा एक जो सोशल वर्क उनको भी कॉन्टैक्ट किया था, बोला इतना सारा यहाँ पे बचा हुआ है तो आप कुछ अरेंज कीजिए, नहीं तो मैं ऑटो में लेके जा रहा हूँ, आप तो स्लॉम में काम करता है, नहीं दे देते। बट मेज वाला बोल रहे नहीं साहब हम आपको नहीं देंगे, मैं बोला क्या है ना कुछ पॉइजन हो जाएगा तो हमारा प्रॉब्लम आ जाएगा। तो ऐसे सर कोई भी आप काम करने के लिए जाइए तो ये सब चीज़ आएगा, तो ऐसे कैसे टैकल किया जाए तो
आप थोड़ा बता सकते हैं जब आप नौकरी करने जाओगे तो आपको लगता है सब कुछ स्मूथ होने वाला है, आपका पहला बॉस स्मूथ होने वाला है, एक नंबर का खड़ूस बॉस होगा, यू विल टैकल दैट अ लॉट। एक और सवाल पूछूं, कितने लोग हैं वो है बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड, हाथ उठाकर शर्माओ मत, आजकल तो इज्जत की बात होती है। हाउ मेनी ऑफ द पीपल हियर और एनीवेयर हु हैव अ बॉयफ्रेंड एंड गर्लफ्रेंड इन द यूथ की है इससे मैं बात कर रहा हूं, और आप डिसाइड करते हैं कि यू हैव टू गेट मैरिड, दिस इज द पर्सन आई हैव टू स्पेंड माय लाइफ, क्या करते हैं? हम लोग ऐसे बहाने बनाने शुरू करते हैं कि मम्मी ने मना कर दिया, पापा मूवी नहीं जाने दे रहे, और वी डू एवरीथिंग वी वांट, वो जिसको साम दाम दंड भेद झूठ बोलना ये करना भाग जाना सब कुछ करते हैं। Why? Because we are passionate about it. Why? Because we are in love with it. Why? Because we see our life there. हम बहुत साल पहले भाग गए थे, हमको इतना जलील किया लोगों ने, मेरी इस टी शर्ट पर भी लोगों को डाउट होगा कि ये सेकंड हैंड उनकी उतरी में पहन ली, बड़े बड़े जलील किया, मतलब यदि मैं अभी शुरू करूं तो आप 15 मिनट में रो पड़ेंगे, इतना कुछ सुना हमने। और मैं पास काउन करके निकला था, माई वाइफ मीनाक्षी शी जॉइंट बीबीसी, आई जॉइंट स्पॉट, हमारे कंटेम्प्ररी जितने भी हैं आज वो 70-80 लाख से 1.5 करोड़ रुपये साल का कमाते हैं, ऑल ऑफ थिंग्स। वी डिसाइडेड बोथ ऑफ अस लेफ्ट, मीनाक्षी लेफ्ट बीबीसी, मीडिया रिलेशन साउथ एशिया, वेरी गुड पेड जॉब, वेरी प्रेस्टीजियस जॉब, मैं टेलीकॉम सेक्टर में निकला था, मैंने भी छोड़ दिया। आज भी लोगों की हिम्मत है कि वो 1,000 रुपये गूंज को देंगे और डाउट मेरी इंटीग्रिटी पे करेंगे, क्योंकि वो उनका सड़ा हुआ दिमाग है, क्योंकि जो चोर है वो सामने वाले को चोर ही देख सकता है, वो कभी किसी को ईमानदार देख ही नहीं सकता। लेकिन ये आपके अपने ऊपर है, क्योंकि आपकी चॉइस है, बिकॉज यू डिसाइडेड टू डू दिस। इफ यू वॉन्ट टू डू समथिंग, इफ यू वॉन्ट टू टेक द फूड, नॉट द एंटायर कैंटीन गाय, वन गाय इन द कैंटीन विल हेल्प यू, ओनली वन गाय, जिसमें आप ही की जैसी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी होगी, लेकिन वो तभी करेगा जब उसको आप में कमिटमेंट नजर आएगा, जब उसको ये समझ आएगा कि यार ये तो पीछे पड़ गया, ये खाना ले जाए बगैर मानेगा नहीं। पहले वो 10 लोगों का चुपचाप पीछे से निकाल के देगा, उसके बाद जब इम्पैक्ट देखेगा तो उसका मालिक अपने आप आएगा, वो कहेगा ये ले जाइए। तो पीपल नीड टू सी कमिटमेंट इन यू। इतना आसान है ये कह देना कि हम तो साहब स्लम में जाते हैं, स्लम का बच्चा पढ़ना नहीं चाहता। मैं कहता हूँ भाई तुम पढ़ना चाहते थे, तुम्हारी तो बस लेने आती थी, तुम स्कूल पढ़ने के लिए जाते थे कि दोस्तों के लिए जाते थे, वो तो बताओ, तुम्हारी मम्मी का जो सुबह सुबह पार्ले जी का बिस्किट खिला के तुमको उठाती थी, या पापा गुस्से में उठा दिया करते थे इसलिए तुम स्कूल जाते, कौन जाना चाहते स्कूल? मैं तो कभी नहीं जाना चाहता, कोई भी नहीं जाना चाहता। हाउ मेनी ऑफ अस रियली वांट टू स्टडी? तो स्लम के बच्चे से क्यों कहते हो कि वो पढ़ना चाहता था कि नहीं पढ़ना चाहता था? उसको तो ये भी नहीं पता कि पढ़ के होगा क्या, क्योंकि उसके फादर ने तो किसी तरह से 10th कर ली थी, वो अब भी पान बेचते हैं। He doesn't see any value in that. He will obviously refuse. Change is a process. Change does not happen overnight. Sir, another question is actually जैसे आपको तो मैं क्या बोलूँगा समझ में नहीं आ रहा, एनजीओ बोलूँगा, एंडोमेनर बोलूँगा या क्या बोलूँगा, तो फिर भी एक बात है, जैसे आप एक इशू मुद्दा उठाया जे कपड़ा, शायद कोई गवर्नमेंट प्लानिंग कमीशन को कभी ऐसा आइडिया नहीं होगा, ये भी एक नेसेसिटी है ह्यूमन लाइफ का, बट अभी सुनने को मिला गवर्नमेंट कुछ एनजीओ को बैन करने के लिए जा रहे हैं, तो आपका सोच क्या है इसका ऊपर? क्या फर्क पड़ता है यार, करते रहो। देखो बैन करने जाओगे तो सारे पॉलिटिकल लोग बैन हो जाएंगे, आधे कॉर्पोरेट बैन हो जाएंगे, आधी मिठाई की दुकानें बंद हो जाएंगी, कर लो। देखो जो करप्ट है उसको बंद करना बेहतर है, गलत इंटेंशन से कर रहे हो तो गलत चीज है। द प्रॉब्लम इन दिस कंट्री इज दैट, एक बहुत सिंपल सा सवाल मैं आपसे पूछता हूं, अंबानी का बेटा अंबानी बनता, लायक हो ना लायक हो, इंडस्ट्रीज का बेटा इंडस्ट्रीज में जाता है, क्रिकेटर का बेटा भी क्रिकेटर बनने लग गया, चाय वाले का बच्चा चाय की दुकान खोल लेता। सोशल सेक्टर में इतने बड़े बड़े रिफॉर्मर्स आए, इतने बड़े बड़े एक्टिविस्ट आए, जितने भी दुनिया में एक्ट आपके देश में आए हैं, चाहे वो राइट टू फूड हो, राइट टू एजुकेशन हो, राइट टू इंफॉर्मेशन हो, सभी सोशल सेक्टर के दिए हुए। हाउ कम द पीपल द फैमिलीज ऑफ सोशल एक्टिविस्ट एंड रिफॉर्मर्स आर नॉट गोइंग इन द सेम फील्ड? हैव यू एवर थॉट अबाउट इट?
क्योंकि आपकी उम्मीद मुझसे ये है कि मैं जींस टी शर्ट नहीं पहन के आना चाहिए, मुझे कुर्ते पजामे पहनने चाहिए, तुम्हें तो सोच लेते हैं। मेरे पास कोई ढंग की गाड़ी तो होनी नहीं चाहिए, मारुति भी ले ली तो क्यों ले ली? क्यों भाई, मैं तुम्हारे से ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ, मैंने 2 बार मास्टर्स किया, 1 PG की इकोनॉमिक्स, मेरे साथ के लोग 1 करोड़ रुपए कमाते हैं, मैंने 300 लोगों का एवैल्यूएशन खड़ा कर दिया, मुझे सैलरी नहीं मिली। आप तो अभी भी किसी कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट हैं, एरोगेंस नहीं है, घमंड नहीं है, रियलिटी है, मुझे सैलरी नहीं मिली थी। जो सोशल सेक्टर में लोग काम कर रहे हैं, जो अपने वो पैशन की वजह से कर रहे हैं ना, सो मेनी, जो हमारे 300 यू नो वी आर 300 पीपल कम फ्रॉम एब्सोल्युटली फैंटास्टिक फैमिली, अपने बढ़िया बढ़िया करियर छोड़ के आते हैं, MBA करने के बाद भी वहाँ नहीं जाते, वो उनका पैशन है ना, तो पैशन इज इक्वल टू व्हाट, कि उनको रोटी भी ना मिले। देर आर रॉन्ग एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम द पीपल हु आर वर्किंग इन द सोशल सेक्टर, दैट इज द रीजन हम लोग आ नहीं पाए। आप में से कितने सारे लोग MBA के, बहुत सारे लोग, अभी मेरा SPJ नहीं है परसों लेक्चर, वो जब हमारे यहाँ जब ये मैनेजमेंट के इंस्टीट्यूट जब वो भेजते हैं लेटर बच्चों के इंटर्नशिप के लिए, तो वो जानते क्या लिखते, ये नहीं लिखते कि हमारे बच्चों को आपसे सीखना है, दे राइट कि दे आर द ब्राइटेस्ट ब्रेन, जो IIT वाले भी समझते हैं इन द कंट्री, एंड दे विल कम एंड मेक योर बिजनेस प्लान। तो मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई तुम्हें कैसे पता हमें बिजनेस प्लान चाहिए, और हम क्या 16 साल से घास काट रहे आपका क्लेम टू फेम सिर्फ इतना सा है कि आपके 2-4 नंबर आ गए, आप एक MBA में सेलेक्ट हो गए, हमने तो MBA किया ही नहीं, खत्म कर। Why do you think that you have such a bright brain कि आप हमारे जाके business plan बनाएंगे? Just because we run a voluntary sector organization? या कुछ और है? देखिए ऐसा है, आज की डेट में voluntary sector में शायद उतने ही corrupt लोग होंगे, बल्कि उससे कम होंगे जितने corporate sector में, जितने politics में है, जितने bureaucracy में है। ये तो देश की बदकिस्मती है कि इसमें अपना ही काम करने के लिए आपको इनाम मिलता है। संजीव चतुर्वेदी को अच्छा दोस्त है, मैं उसको ये कहता हूँ कि यार ये बढ़िया है, तुम तो विजिलेंस के आदमी हो, तुम्हारा काम ही एक्सपोज करना है, तुमको उसी के लिए अवार्ड दो। पुलिस वाले को वॉलेट मिलता है पढ़ावा, वो अपने थाने में दे आता है वापस, अगले दिन अखबार में उसकी फोटो चल जाती है। अपना काम करने के लिए हमको लोग इनाम देते हैं, ये बदकिस्मती है। सोशल सेक्टर को जब तक आप साइडलाइन करते रहेंगे, ये बात मान के चलिए कि सोशल सेक्टर ऐसी जगह पे काम करता है, हम लोग तो लाइमलाइट में रहते हैं क्योंकि हम तो सिटी में हैं, सोशल सेक्टर के ऐसे ऐसे लोग आपको मिलेंगे, यू मस्ट हैव सीन, मेनी ऑफ यू मस्ट हैव सीन हु हैव ट्रैवल्ड इनसाइड द कंट्री, ऐसी ऐसी जगह पे जाके काम करते हैं जब गवर्नेंस का जी नहीं पहुंचा, जब गवर्नमेंट का जी नहीं पहुंचा, बट स्टिल पीपल आर वर्किंग। इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टू रिस्पेक्ट पीपल। कोई भी इंस्टीट्यूशन, कोई भी सेक्टर करप्ट नहीं होता, इंसान करप्ट होता है। तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। यदि एक बंदा था जो पॉलिटिक्स में गया, वो करप्ट था, वो बोला, उसका नाम हुआ राजा। वही बंदा कॉर्पोरेट में चला गया, उसका नाम हुआ राजू। फिर उसने 2 हेड पहनी, वो कहलाया रेड्डी। राजा राजू रेड्डी यदि भिंडी बेचेगा ना, तो भी करप्ट ही होगा। इज द सेम इंसान, इस द कैरेक्टर इन अस। इफ यू आर फ्रॉड, वी आर फ्रॉड। इफ यू आर ऑनेस्ट, वी आर ऑनेस्ट। यू हैव एनफ गुड अमाउंट ऑफ नंबर ऑफ पीपल हु आर वेरी ऑनेस्ट। दे आर इन ब्यूरोक्रेसी, दे आर इन पुलिस, दे आर इन पॉलिटिक्स, दे आर इन कॉर्पोरेट, एवरीवेयर। तो आप गलत चीज को एग्जांपल लेके मानते हैं। आपको माइक छोड़ना पड़ेगा, देयर आर अदर पीपल आल्सो। जैसे लास्ट क्वेश्चन है, मतलब मानने होते हैं बात खत्म करने के लिए। कुछ दिन पहले आप दिल्ली का CM अरविंद केजरीवाल से मिले थे रेन बसा बारे में बात करने के लिए, तो आपको लग रहा है कि आप कुछ कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते, अच्छे इंटेंशन वाले लोग होंगे तो करेंगे, और सरकार की तो जिम्मेदारी है कुछ करना, हम लोग तो सपोर्ट करने का काम है। अरविंद तो हमें बहुत साल से जानते हैं, हम लोग साथ में हमने काफी काम भी किया, वो एक अलग इशू है। वही भी सरकार, मैं तो अभी टेक्सटाइल मिनिस्टर ने भी बुलाया था, क्योंकि पहली बार उनको लगा कि कपड़े में बात हो रही है।
it is not, you know, ethical and non-ethical is fine, because most of the money which has come, we know is not ethical. CSR का ही कितना पैसा ethical होएगा? उससे क्या होता है? मंदिरों में कितना ethical पैसा, मस्जिदों में कितना ethical पैसा डालते हैं हम लोग? बताइए। यदि इतना ethical है तो रसीद क्यों नहीं मांगते? सिंपल है ना, यदि मेरा एक नंबर का पैसा मेरे खून पसीने का पैसा है, मैं तो नहीं देता अपना किसी को, 10 रुपए भी नहीं देता मैं तो। यदि दवा भी लेने जाता हूँ तो उससे कहता हूँ बिल दे, क्योंकि मेरा ऐसे कर पैसा है। तो हम में से कितने सारे लोग हैं जो मंदिर मस्जिदों में दुनिया की हर चीजों में पैसा डालते हैं और हम नहीं चाहते रिसीट मिलना, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा नाम सही आए। अनएथिकल कमाया होगा तो ऐसे ही जाएगा। सवाल यह है कि वॉलंटरी सेक्टर को पैसा आएगा कहां से? मैं तो ये कहता हूँ हमारा वी हैव लॉट ऑफ बिजनेस मॉडल्स, कहने लोगों ने बड़े सवाल उठाया आंध्र प्रदेश एंड दैट। हमने कहा भाई देखो प्रॉब्लम यह है कि हमको तो जब हमने स्टार्ट किया था वी डिडंट इवन नो हाउ मेनी इयर्स कम इन एंटरप्रेन्योरशिप। हमने तो एंटरप्रेन्योर बनने के लिए नहीं किया था ना, हमको एक प्रॉब्लम लगी, हमारे दिमाग में कीड़ा था, वी वांटेड टू वर्क ऑन दैट कीड़ा, वी वांटेड टू नर्चर दैट कीड़ा, दैट्स व्हाट वी हैव डन। इट इज योर प्रॉब्लम, हम एंटरप्रेन्योर रहने की तुम्हारा प्रॉब्लम, तुमको इनाम देना है, हमको थोड़ी सी कहानी खत्म। इशू इज दैट व्हाई डू वी से नो टू एनी एथिकल मनी? How come the people of this country do not contribute much to the social sector? It is our responsibility. यदि हम नहीं कर पा रहे हैं खुद किसी का भला, तो जो कर रहा है उसको सपोर्ट करो ना। It's a very simple thing. इसी देश का तो खा रहे हैं। वो जो मैंने अभी कहा कि सब्सिडी खा खा के तो हम लोग बड़े हो रहे हैं। हम में से कितने लोग यहाँ बैठे हुए हैं जो 25 लाख का कोई बाहर का कोर्स इंजीनियरिंग का कर सकते? 70-80% you know people who are sitting here, their parents cannot afford. वो NIT और IIT support कर सकते हैं, वो government के colleges support कर सकते हैं, because this is highly subsidized. We have a right on that subsidy also. I'm not saying no to that, but it is important for us to pay that. It is important for us to bring more people in that chain. यार एक बात सुनो ना, देखो जब मैं अपने इफ आई टॉक अबाउट माय पेरेंट्स, उनकी जो स्ट्रगल थी वो स्ट्रगल थी सर्वाइवल की। उनकी चिंता ये थी कि उनके चार बच्चे कैसे अच्छे पढ़ लिख जाए, रिटायरमेंट के बाद यदि पॉसिबल है तो कोई दो कमरों का मकान हो सकता है कि नहीं हो सकता, बिकॉज इंडिया टू काइंड ऑफ मिडिल क्लास था, एक ऑनेस्ट है एक दूसरी है। ऑनेस्ट वाली जो मिडिल क्लास है वो रिटायरमेंट के बाद ही मकान के बारे में सोचती है, मैं तो उससे आता। हमारी जो जनरेशन है मेरी और आपकी, उसकी स्ट्रगल सर्वाइवल की नहीं है, अवर स्ट्रगल इज द स्ट्रगल ऑफ ग्रोथ। आप जो IIT के बच्चे हैं सब लोग निकलेंगे यहां से, आप कुछ भी मत करिए, सिर्फ अपने शहर में जाके ट्यूशन पढ़ा लीजिए, 6-8 घंटे लगा के आपको 20-25 हजार रुपए कहीं नहीं गए। टेल मी इफ आई एम रॉन्ग, एंड 20-25 हजार रुपए इज गुड इनफ टू हैव दाल चावल, अरहर की दाल चावल उसमें मिलेगी आपको। हमारी स्ट्रगल सर्वाइवल की नहीं है, हमारी स्ट्रगल ग्रोथ की है। My basic question is that if we grow and the ecosystem in the country and the people of this country remain same, do we still call it a growth? That's the whole issue. So a lot of us need to work full time, dimag se, aap usse kar paaye ya na kar paaye, for this nation. Kyunki hum cockroach ki tarah jeena aur marna nahi chahte. हम नहीं चाहते कि हमारी बच्ची हमारे घर में सेफ ना हो, हम चाहते हैं कि वो सेफ हो, क्योंकि हम इसीलिए तो कमा रहे हैं, इसीलिए तो जिंदगी भर इतनी मेहनत कर। इसका इकोसिस्टम हम लोगों के हाथ में है, किसी और के हाथ में नहीं है। जो लोग करप्ट है, जिन लोगों को पावर में मजा आ रहा है, वो लोग कभी नहीं कहेंगे कि यहाँ का इकोसिस्टम चेंज हो, वरना इतने सारे विसल ब्लोअर की क्यों जरूरत है? आप उनको प्रोटेक्शन कर नहीं देते, कोई एक आवाज उठाता है करप्शन पर आप उसको गोली मार देते हैं। क्यों केसेस सॉल्व नहीं होते इस देश में? क्योंकि वेस्टेड इंटरेस्ट है, सबके वेस्टेड इंटरेस्ट, मेरे और आपके जैसे लोगों के वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है। हम तो अभी नए नए आए, हम तो बड़े फ्रेश माइंड से आए, हम तो अभी स्टूडेंट हैं, वी वांट टू डू समथिंग गुड। दूसरा एक और चीज है, देखिए एक चीज जो मुझे बड़ा दुख देती है अपने स्पेशली यूथ के साथ में, द मोमेंट अस कैंपस सिलेक्शन हैपेंस, द मोमेंट यू गेट गुड सैलरीज, the first thing which you do, most of us, we take a house.
हम लोग एक घर बुक कर लेते हैं, कोई जेन्युइन या फ्रॉड बिल्डर का स्कीम में फंस के बुक अ हाउस, 30-40 लाख रुपए का लोन ले लेते हैं, लेते ही नहीं लेते। तो मैं लोगों से कहता हूँ कि यार ये जो तुम्हारी मोस्ट प्रोडक्टिव इनोवेटिव रिस्क टेकिंग एज है, स्टेज है, जिसमें तुम कुछ कर सकते थे, जिसमें तुम ये समझ सकते थे कि तुम में क्या है, व्हाट इज योर पोटेंशियल, ठीक है भाई, हुक एंड क्रूक यू बिकेम एन इंजीनियर क्योंकि फैमिली ने कहा इंजीनियर बनना है या पीयर प्रेशर था कि इंजीनियर बनना है, बट हो सकता है तुम इंजीनियर नहीं हो, तुम बाय हार्ट इंजीनियर नहीं हो, तुमको कुछ और करना है, तुमको रेस्टोरेंट की चेन चलानी है बिकॉज यू आर मोर पैशनेट अबाउट फूड एंड दैट एंटरप्रेन्योरशिप काइंड ऑफ कीड़ा यू हैव। वो जो अपने को पहचानने की जो पर्टिकुलर एज है उसमें तो तुम सिटी बैंक, HDFC और PNB हाउसिंग फाइनेंस के एम्प्लॉय बन गए, क्योंकि अब तो तुम इंस्टॉलमेंट के लिए कमाते हो, तुम अपने लिए थोड़ी कमाते हो। Tell me if I'm wrong. It is extremely important for all of us to give ourselves a break. Understand that where do we stand, what do we want in our life, क्योंकि हम सबको एक ही जिंदगी मिली और उसको यूज नहीं करना, उसको एक्सप्लोर करना। मैं जब तक एक्सपेरिमेंट नहीं करूंगा, जब तक कमाई नहीं लूंगा, जब तक रिस्क नहीं लूंगा, जब तक भूखा नहीं रहूंगा, जब तक मेरे घर का सामान नहीं बिकेगा, मुझे अपना पोटेंशियल ही समझ नहीं आएगा, तो मेरी तो अनयूज रह गई। और लड़कियों के साथ तो और भी दिक्कत है, जैसे आप वो हिस्ट्री में होता है ना, बिफोर क्राइस्ट एंड आफ्टर क्राइस्ट, हिंदुस्तान में बिफोर मैरिज और आफ्टर मैरिज करके लड़की की लाइफ चलती है। मैं सोचता हूँ यार आपके भी तो सपने हैं, आपको भी तो कुछ करना है, जो पहली पीढ़ी थी जिसने जो करना था कर लिया, आपकी लाइफ तो आप डिसाइड करेंगी, यू नीड टू मेक योर ओन लाइफ, यू नीड टू रियली वर्क ऑन दैट, यू नीड टू यूज exploit your potential. All of us want to live in a better country. All of us want to live a dignified life. कम से कम मेरे अंदर इतना डर तो नहीं होना चाहिए कि मैं बाहर जाऊंगा मुझे कोई भी कभी भी मार देगा, बोल देगा, जेल में डाल देगा, कोई भी फंसा देगा, सरकारी आदमी से बहस करूंगा तो वो मेरे खिलाफ चला जाएगा, एक रिपोर्ट लिखा देता है जेल में अंदर, उसके बाद आप जिंदगी भर सफाई देते रहो कि मैंने ये नहीं किया। Do we really want to live that life? बस यही मैं बोलने आया था, हमारे लिए गूंज एक टूल है, टू बी ऑनेस्ट अ टूल टू मे बी रीच आउट टू पीपल लाइक यू, बिकॉज गूंज है, उसमें थोड़ी सक्सेस मिल गई है तो आप हमें बुला लेते हैं, हमसे बात कर लेते हैं, नहीं तो कौन पूछता। टेल मी क्लोज इट और बताइए आप, यू टेल मी। So if a person has an idea or what they think could be a solution to one of our problems in the society, how does one sort of establish the merit of that idea before dropping everything and working on that idea full time? It is up to you. If you want to take a risk, it's better to drop everything and give your 100% to that. Because the fact also remains that a lot of things will not work if you do not give your 100% to that. When I left my job, and actually was earning, and it was very tough to survive for two people, you know, say in Delhi on one earning, because in those days the salary is not, never used to be so high and all that kind of thing. And I, with this, you know, whatever kira I had, I started doing photography, started writing, and I thought, fine, I will earn some money out of it. But just in a few months time, both of us realized that this will not work. I need to focus. Because it's an absolutely unknown territory, we don't know what is this idea, we don't know how it is going to shape up. Today, if I try to claim that in 1998 I knew what is the problem of sanitary pad and what is all about, say, menstrual hygiene and all, we didn't even know what is menstrual hygiene all about. We were also coming up, you know, coming from these kind of families, where all these are very taboo subjects, we don't even talk about it. It is extremely important for you to pursue your idea, to give your full to that. But it is fine, I mean, if you don't leave your job, if you don't leave your career, but yes, you say that, okay, fine, this is one work, which I do 9 to 5, and then 5 to 9 is that, where I need to work. Even then it will work, because after a certain point, you will understand that yes, it has merit, it is working, and I need to work on it. Many times you will be more inspired if you are rejected more.
we were inspired because we were rejected like anything. हमको लोग ही कहते थे कि यार कुछ करना है तो ढंग का काम करो. हम कहते थे अच्छा नहीं कर लें. So many times the rejection helps you. So I mean, like elaborating on this, I think I want to know, like, what exact point was it during, you know, like the whole setting up of Boom, where you found that okay, now this, like, my idea is having impact, is creating a change. Even today, many times you have doubts. how does it matter? Listen, we are not doing anything wrong to people. That's more important. Whatever value we are able to add, we are adding. We cannot say ours is the best system. That is why I don't know, they have that speech. Aapke paas wo Maxwell wali speech hai sir? Ayushi ne bheji thi. Do you want to run that? In that speech, the acceptance speech of Maxwell, it's just a 5 minutes speech. I've actually categorically said that we are giving you a copyright to copy your ideas. It's a simple statement in the philosophy of Boom. Because we always think, fine, we knew this much, we did, or we're doing. Maybe you can, if you add your wisdom, you can improve on a lot of things. You can do many things which we didn't do, which we didn't know. अभी प्रोफेसर साहब से ये बात हो रही थी आईटी एंड ऑल दैट. मैं उनको ये कह रहा था कि देखिए, इफ यू आस्क मी टुडे एज अ लेमैन एंड यू से कि आप हाउ डू यू स्टोर योर डेटा, व्हाट डू यू डू विद योर डेटा मैनेजमेंट, आई विल से एक्सेल शीट, आई विल से गूगल डॉक. मेरा विजन वहीं तक है, मुझे पता ही नहीं टेक्नोलॉजी और मेरे लिए क्या है. कपड़े के बारे में बात करेंगे, मैं कल सुबह तक बात करूँगा. It's your role to find out, it's your role to see what best you can do. There is no cut-off point, aur jiske life mein wo cut-off point aa jayega, wo wahi cut-off ho jayega. There has to be that greed, there has to be that hunger that I need to do more. Wo cut-off point nahi aana chahiye, main to kehta hoon bhai. You want to listen to this? I'm working on it. Huh? I've heard it, like I've heard that. Anyone, you people want to listen to this? Sure. Sure, yeah. We'll have to sit on the line. People in India and the rest of the world, our sincere thanks for this acknowledgement. This award is recognition to the many taken for granted non-issues and the viable solutions which lie amongst us. In an era of machines, this is a recognition to the needle. We see cloth as a needle in the holistic human development process, and a piece of cloth in the form of a sanitary pad as a needle in the bigger struggle for the dignity for millions of women. We don't want to change the world. We are ordinary people. We want to improve it first. We strongly feel that somewhere something is wrong, because despite a whole lot of us in this room and many similar rooms across the globe who are applying so much intellect, resources, good intentions and hard work to improve our societies, poverty and other troubling issues are not getting resolved. The gap is growing, the issues becoming more complicated. Perhaps it is time for us to change our vocabulary, to remove demeaning words like donor and beneficiary and treat everyone as a stakeholder. It is time to change the meaning of disaster and accept that half the world does not need a disaster. Poverty is the biggest ongoing disaster.
It's time to stop imposing development agendas and policies and listen to the people whom these decisions affect. It is time to reduce charity and dignify giving. It is time to relook into our own limited knowledge and intellect and value the wisdom of the grassroots. It is time to stop treating money as the only currency in the world and start looking for parallel currencies for development. Today, thousands of tons of second-hand materials, so far treated worldwide as disaster relief materials for charitable objects, constitute our organization's currency. Goons clock for work, invites communities to choose their own problem, whether it is a broken road or a dirty pond. Whatever is a real concern, work on that with your wisdom. Pay back to the nation in a currency called labor, and you are rewarded in a currency the people of the nation have called material. It is about the barter between these two new currencies, labor and material, creating a new economic model. Maybe somewhere in this process is the genesis of a parallel economy, which is not cash-based, but trash-based. I hope that when the celebrations around this year's awards are over, there will be some people out there from the government, academia, development sector, research organizations, policy makers, opinion leaders and decision makers who will see this work as a possibility which can turn the tide on the colossal waste we all are facing. The world is a world of volume. The problems are in volume. We do need solutions in volume, and the people who work on those are also needed in volume. No need to have intellectual debate on either or. It is about and. Right now, we do need more and many different solutions. We have just been able to touch upon some issues in our part of the world. Goonj is a constructive and positive movement by the common people, for the common people. With all humility from this prestigious stage, we want to give a copyright for others to copy our idea. Do copy, replicate, add more wisdom, and take our own solution to other nations, geographies, and communities. Let's see what can be achieved with the world's so-called waste. For us, the mission is to grow as an idea and not just as an organization. I do have high hopes from the youth. Even as they are the most troubled with the present, the future is in their hands. In the end, doing good is a collective responsibility, and we all truly want to live in a better world. Thank you for listening and calling us here. I dedicate this beautiful day and this award to my parents up above watching us shining stars, my family, the amazing Goonj team for standing together in the best and worst of times, the volunteers, and the people of my country for being with us. Thank you and Jai Hind. So now, I think just to add, any last question or we will just finish the office? Or we'll meet again, but... regarding how you use cloth as a currency, since cloth can't give food to other people, people in the poorest section will require only a certain amount of cloth, right? So how do you use cloth as a currency for the same people beyond the certain part? So basically, you know, these are parallel needs. What we need to understand that you don't talk about food or water. We don't talk about food or cloth. These are parallel needs. There are two things. One is that A, we make sure that we don't enter in the area when the NREGA work is happening or any kind of harvest or some season is happening where people can earn money. The second thing is that they only work for 3 to 7 days, 8 days for this cloth for work activity in say 6 months. So earning cloth and other material activity of 5 to 6 days or 8 days or maybe 10 days, you know, in a slot of 6 months. That's how it operates. Now, very big theory which you will find out sometime, we are just in the process of writing and all, I call it the theory of meager resources. And just to explain,
If I am hungry, I eat dosa. And then if my taste buds taste something, I am further angry, I again take a maybe sambar vada. Okay? Now, we are talking about the community, or millions and millions, rather million is a small word here, crores of people. क्योंकि हमारे इंडिया में तो बहुत इंटरेस्टिंग है, जब आप पावर्टी को दूर नहीं कर सकते तो आप पावर्टी लाइन से खेलना शुरू कर देते हैं. आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल दोज पीपल जो दिस इमेजिनरी पावर्टी लाइन के नीचे वाले हैं, जो करोड़ों में हैं. उनका उनके रिसोर्सेज आर वेरी लिमिटेड. सो देर आर यू नो देर इज लाइक 500 ग्राम्स ऑफ राइस, देर आर 8 पीपल इन द फैमिली, राइट? एवरी बडी विल गेट अबाउट 60-65 ग्राम ऑफ राइस. आप ज़्यादा भूखे हैं कम भूखे हैं आपको उतने ही. The moment you take care of other parallel needs, which is clothing, school materials, sanitary pad, to a whole lot of other things, you actually save their mega resource. जो heart and money वो किसी और चीज़ में लगाते, जो अभी कपड़े पे लगाते हैं, सब चीज़ों में लगाते हैं, वो अब नहीं लगाएंगे. They will save that money, and that limited resource can be utilized for other heart surgery. So it is a proper economic model. It is not about providing clothes. It's a huge economic model. So आप उनके resources save कर लेते हैं. To be used for some other thing. आप dull days में काम करते हैं, जब वो जिसके पास पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी है वो पैसा कमाएगा. No one except the maybe the gram pradhan or the school teacher of a सरकारी school in the village is employed for 365 days. Let's understand that poverty line. तो कपड़ा वो सिर्फ गिने चुने दिन कमाते हैं, कपड़ा खिलौना जूते चप्पल. थैंक यू वेरी मच. एक ही लास्ट बात बोलूंगा कि देखिए इस देश में अब दिस कंट्री डज नॉट नीड थिंकर्स एनीमोर. एनफ ऑफ थिंकर्स, एनफ ऑफ इंटेलेक्चुअल्स, एनफ ऑफ फेसबुक या ट्विटरी, वट एवर यू कॉल इट. दिस कंट्री नीड्स एक्शन, दिस कंट्री नीड्स डूअर्स, दिस कंट्री नीड्स इनिशिएटिव. हम में से ज़्यादातर लोग थिंकर्स बनने लायक तो हैं. Action and mobilization. Become a part of it. हर एक देश में, हर एक सिचुएशन में एक टिपिंग पॉइंट होता है, उसके बाद ऊपर कुछ नहीं होता. It is extremely important for all of us to understand. We are on that tipping point. It is important that we get into some action. Do whatever we want. But do something good. Thank you very much. Enjoy.